एक कार तेज रफ्तार से सड़क पर आ रही होती है। सामने एक कुत्ता दिखाई देता है। उसे समझ नहीं आता कि क्या करे। वो दौड़ना शुरू करता है। वो कार को रोकने की कोशिश करता है, जोर जोर से भौंकता है, लेकिन कार वाला नहीं रुकता। कुत्ता थककर अचानक एक जगह रुक जाता है, पीछे मुड़कर देखता है और तभी जोर की आवाज के साथ एक्सीडेंट हो जाता है। सड़क पर सन्नाटा छा जाता है और कुत्ता जमीन पर गिरा पड़ा होता है। उसके शरीर से खून बह रहा होता है। काफी देर बाद एक लड़का वहां से अपनी कार में गुजरता है। उसकी नजर घायल कुत्ते पर पड़ती है और वो झट से कार रोककर दौड़ता हुआ आता है। उसके चेहरे पर डर और अफसोस झलकता है। वो कांपते हाथों से फोन निकालता है, डॉक्टर को कॉल करता है। थोड़ी देर में डॉक्टर पहुंचता है। वो जल्दी से इलाज शुरू करता है, पट्टियां बांधता है, इंजेक्शन देता है। डॉक्टर अब सब ठीक है। लड़का राहत की सांस लेता है।